we check properly. Again, we discuss Nifty. As per 180 minute chart, RSI and MACD are still above signal lines. So Nifty can take a support around this level and can go up. But if you check 1 hour chart, the RSI is sustaining below signal line. This is 1 hour chart. RSI is sustaining below signal line. MACD is just crossing it. So at higher end, immediately the stock will come to lower side. So when it reaches to higher end, immediately next hour it will try to meet short average again. This will be the support level. 11,000 will be the support level. So Nifty support level, overbought, risky trade. This is risky to trade. And buyer side, because it is quite overbought. The difference between short average and mid average in daily chart, it is wide. Quite wide. Now, and this is started giving you sell signal. It is trading near to risk level, not reach the risk level, so it can reach the risk level. Risk level around 11,250. Nifty, if it goes to this level, we can definitely short sell in this week, because it is calculated as per this short average into 1.06 and the level is somewhere here. So if it goes to that level, we can definitely short sell and hold. But current scenario says that still it is bullish, but for what? And intraday buy possibility is there. We should exit as tomorrow is the weekend, so we can exit at the weekend. It's 26-27 will be the holiday. So whatever stock you have, that we have to exit at this level, higher level. Now let's still see the stocks wise. We'll take group. In the stocks, we will select the stocks which we can trade in tomorrow market. We'll discuss such stocks, such possible trading.
trading that for intraday purpose. Weekly should be buy. This is there for holding purpose. But to exit at higher end immediately because my market is overbought. Quite overbought. I'm trading near to risk level. This weekly risk level. There is no proper short sell actually. I'm thinking for short selling any position or not. No proper short sell. Glenmar Pharma is good. One stock we get. Glenmar. Because it can go to this certain higher level to hold this stock. This is there. There is no proper short sell. Take a short sell. मार्केट तो ओवरबॉट है लेकिन ऊपर तो जा रहे हैं इंट्राडे ये है दिस इज आल्सो वन ऑफ द स्टॉक Another one we'll discuss.
I'm thinking about possible trades. This will go into short sell. We have to check monthly RSI should be below signal line, then we can take a short sell. You can try this also, REC. This is also a good one. Check properly. Here is the weekly. Weekly, it is bullish. 20 minutes it is bullish, you have to buy here. In one daily chart, it is sustaining above signal line, close above short average. And monthly chart trading near to E30 level, mid average. And quarterly bullish, you can try this. It's also one good. Don't try this, don't buy this. This will be the for short sale. Tomorrow it will be the short sale. Short sale. Of the conditions, see, in this case this is weekly week, 180 week, at the same time quarterly is overbought, monthly is weak, RSI wise it is weak, so it will try to come near to some 30 price, around 31. Around 30, it can come down to 31. This is one good short sale. Now this has gone up. Now it has to retrace somewhere here. Again 320. And again it can go up further. SBI. This is short sale. Global.
questions. सर ये एलएनटी का हम लोग क्या टारगेट रख सकते हैं सर? एलएनटी फाइनेंस? नो सर, लार्सन एंड टोब्रो लिमिटेड. हाँ सर. It is still bullish actually. You can buy around 1365. Okay, still it is bullish. Target is का तो अच्छा हुआ, quarterly target तो अच्छा हुआ है, लेकिन weekly के हिसाब से जा रहे हैं ऊपर. मैं और भी 100 रुपए जा सकता है ऊपर. जा सकता है. Next level 1500 के आगे का निकल रहा है. 1500 का आ जाएगा शायद. ठीक है सर. और इसी में टाटा में टाटा एलेक्सा है. टाटा बारह सौ तक जा सकते हैं. 1200 तक ना. ओके सर. या थैंक यू. थैंक यू सर. हेलो सर. बेल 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 तो बाय में अभी तक डेली में क्लोज शॉर्ट एवरेज के ऊपर है, तब तक बाय रहेगा. 101 का सपोर्ट रहे हैं. का जो हाँ बोलो. वीकली का आरएसआई पैटर्न है ना. हाँ दैट इज शोइंग रेजिस्टेंस. दिस इज शोइंग रेजिस्टेंस. नहीं नहीं सॉरी, रेजिस्टेंस नहीं हो रहा है. वो सपोर्ट लेके वापस ऊपर जा सकता है. ओके. नेगेटिव डाइवर्जेंस नहीं है ना वीकली का आरएसआई का? नहीं बिल्कुल नहीं. नहीं ना बिल्कुल नहीं. ओके ओके. और ये मनापुरम फाइनेंस है. मनापुरम बाय में ही है. बाय में ही है ना? हां बाय में ही है. So exit at high level 126 है? 126 के ऊपर भी जाएगा. 126 के ऊपर भी जाएगा. ओके. एंड सिंट है. CYINT सिंट. CYINT INT ये भी बाय में ही है. बाय में ही है ना. सो इसका भी टारगेट ये जो हाई है वही है ना. 680 का एजिबल हो जाएगा. 680 का एजिबल ऊपर आया है. हमने तो लोअर पे बाय किया है ना इधर 570. हाँ हाँ अच्छा. और अभी 680 है, हाई टारगेट है ना. हाँ है. तभी निकाला ना. 670 के बाद तक निकल जाओ. मेरे ख्याल से कल ही ओपनिंग में मिल जाएगा. ऐसा आपने कैसे बोला? वीकली वीकली का पैटर्न देख के. ओके पैटर्न आ रहा है. वही तो नीचे ऊपर में खुलेगा और नीचे जाएगा. अच्छा बिकॉज़ ऑफ द एचडीएमडी मैटली. हां एचडी एमएसडी तो नीचे है ना. आरएस नीचे है. सॉरी ऊपर खुलेगा. हां ऊपर यहां तक खुलेगा नीचे जाएगा. ओके या थैंक यू सर. यस ओके या थैंक यू सर. सर पीएनबी. गुड इवनिंग सर. पीएनबी तो आ गया ना टारगेट 190 का. हो गया टारगेट. यहाँ से तो रिट्रेसमेंट होना जरूरी है पहला, उसके बाद में दूसरा टारगेट. इसमें रिट्रेसमेंट 180 का रहेगा. वो अभी का अभी एग्जिट करना चाहिए. पार्शियल एग्जिट करो और बाद में 180 पे बाय करो वापस. ओके ओके. ज्यादा का मत एग्जिट करना. 25% ही एग्जिट करना. ओके एंड अगेन बाय एट 180. ओके एंड एसबीआई सर. एसबीआई सर गुड इवनिंग सर. एसबीआई भी वैसे ही है, अपने बाय में ही है, लेकिन 320 आ सकता है. 320
Okay. Okay. Yeah, good evening. Yeah, thank you. Sir, I bought Godavari Power sometime back. Can I buy it again? Godavari. GODAWARI, Godavari Power Ispat. Ispat, no? And Ispat. This one, no? Yes, sir. Ye wala, na? Can I buy it again? Maine sell kar diya tha do din pehle. Haan ji, sir. MBSC ke andar Novartis hai. Novartis. Nova. हाँ Novartis सबसे पहला. बाय करने का सर अच्छा है ना सर. ओके सर. और ये क्या टारगेट है हम बाय करते हैं मंथली कारे से जब तक ऊपर है तो बाय करने जैसा है. पहला तो 700 रहेगा. ये सस्टेन होता है 700 का ही रखो क्योंकि क्वार्टरली में आरए से नीचे है एमएसडी भी नीचे है तो 700 का पहला टारगेट कंप्लीट कर लिया. 700 सस्टेन होता है ये वाला तो यहाँ तक 760 एक बार 760 आ गया तो उसके बाद में अच्छा जाएगा. ठीक है सर. ओके सर थैंक यू. सर पेट्रोनेट एलएनजी हायर साइड में रेजिस्टेंस है उसको लेकिन बुलिश है. मतलब होल्ड करना चाहिए निकल जाना चाहिए. थोड़ा माइनर लॉस है. 260 में निकलने नहीं मिलेगा. ठीक है सर. सर और एक मैथन अलॉयज बोल के है बहुत भागा है वापस नीचे आएगा क्या? बीएससी करेगा ये वाला. हेलो. हाँ सर 870 पे बाय कर सकते हो वापस. ओके ठीक. एट सेवेंटी 880 में चलेगा ऊपर और. सर भूषण स्टील भूषण हाँ यस काफी नीचे आया है. स्टॉप लॉस क्या लगाना चाहिए? एक्चुअली वो इन्वेस्टमेंट का है ना. हाँ तो ओ हाँ यस ये तो ऐसे जल्दी भागने वाला भी नहीं है ऊपर नहीं. ओके तो एग्जिट करना चाहिए? नहीं रखो थोड़ा अभी ज्यादा क्वांटिटी तो बाय नहीं किया ना. नहीं नहीं छोड़ दो उसको भी थोड़ा होल्ड आ जाए. होल्ड करो ईयरली के शॉर्ट एवरेज के निकल पड़ने मिलेगा. एंट्री करो 552 में वापस एंट्री करो. 552 हाँ हाँ 52 में. ओके या ओ सॉरी 52 ओके ओके थैंक यू सर. ओके सर एक GIPCL है GIPCL गुजरात इंडस्ट्रियल पावर.
110 आ जाएगा, 115 में एंट्री है, 115 में एंट्री है, अभी का रेजिस्टेंस है 132। बट क्वार्टरली बुल है ना अभी, क्वार्टरली बुल है, खरीद सकते हो 115 के पास, अच्छा रहेगा। Any question? हेलो सर, एक JSW स्टील देखिए ना सर, JSW स्टील, JSW स्टील, दिखने के साथ में बुलिश है वो, अभी भी रैली कर सकता है ऊपर से, ऊपर के रैली 300 350 तक कर, 320 तक कर सकता है। वीकनेस पकड़ लेगा तो, लेकिन ज्यादा गिरेगा भी नहीं क्योंकि साइड तुरंत ऊपर आ जाएगा, 255 से तुरंत ऊपर आ जाएगा, 255 बेस्ट बाय प्रैक्टिस की। ठीक है सर, ओके थैंक यू सर, ओके। हेलो लाचा, हाँ बोलो जी सर, आई जॉइंड अ लिटिल लेट, आई जस्ट वांट टू नो योर व्यू ऑन निफ्टी। निफ्टी ओवर बॉट है, ओके, डेली सिक्स पे आएगा, ये आ रहे से नीचे आ रहा है थोड़ा, मतलब ये है लेकिन बुलिश में रहेगा क्योंकि मन आज वेडनेसडे थर्सडे है ना, एक दिन साइडवेज में रह सकता है। एक्सपेक्ट का चार्ट नेक्स्ट वीक कैन बी एक्सपेक्टेड टू करेक्ट अ लिटिल बिट, हाँ एक्सपेक्ट तो है क्योंकि लिटिल बिट नहीं okay. ज्यादा ही कुछ ऊपर गया है, सब जो पैनिक मार दिया, दैट रिस्क, रिस्क लेवल निकाली हमने, रिस्क लेवल तक गया तो शॉर्ट सेल है, तो मेरे ख्याल से वीकेंड में अभी भी कल कल मेरे ख्याल से स्क्वेयर अप करके जाना चाहिए, टुमारो इज लास्ट डे, ओके स्क्वेयर अप करना चाहिए उसका, मतलब तो और ठीक है ज्यादा क्लीन नहीं होना चाहिए। H1 का RSI जो नीचे बता रहा है तो 9,000 ये 11,000 का जो लेवल है ये सपोर्ट लेवल होता है, अभी यहाँ से एक बार, यहाँ से एक बार 11,000 के यहाँ से एक बार ऊपर जाएगा, वो कहाँ जाता है इसके ऊपर डिपेंड होता है कि कहाँ पे करेक्शन हो सकता है, लेकिन मेजर सपोर्ट अभी बन रहा है 10,000, ये जो डेली का मिड एवरेज ये मेजर सपोर्ट बन रहा है, यहाँ से मतलब ये ऐसे हो सकता है गिर के शॉर्ट एवरेज आ जाएगा, यहाँ से ऊपर जाएगा, नया हाई नहीं बना पाया तो सेकेंड टाइम आ जाएगा नीचे, ओके दिस इज द सेल, या ओके ऐसे हो सकता है। 63 मून, ओके सर ऐसे हो सकता है, 63 मून क्या, 63 मून स्क्रिप्ट को नहीं है, हां बोलो अभी भी, तो अभी तो बुलिश है, रिट्रेस तो हो रही है, 165 तक हो सकता है रिट्रेसमेंट। GHCL, हाँ GHCL,